Thank you, Dr. Harish. Thank you very much for kind words. And Dr. Sugal Chaudhary, thank you very much for this special invitation. And I'm thankful to all Director Professor Lalima Singh, Principal and President IIC, Dr. Manjuri Shukla, Vice President, Dr. Meenu Agarwal, NIRF IPR Coordinator, Dr. Anuradha Singh, Convener and Activity Coordinator, Dr. Sugal Chaudhary, and other faculty member, thank you very much for joining us. And my special thanks and welcome to the students, because I can understand students, they are not able to come to, physically they are not able to come to colleges, online they are learning. But this is another kind of opportunity for all of us to learn. And believe me, a lot of people are complaining that they are not physically able to go to their workplace. But this has given a very nice opportunity for all of us that from home we are working. So thank you very much for joining today, and I appreciate the organizing committee for selecting a very, very important topic, that is the problem solving and ideation. Now, as far as problem solving is concerned, whenever you see around as a student, as a researcher, you will see we have a lot of business problem. We have a lot of other social problem too. So today in my discussion, it's not a lecture, believe me. You can interact me anytime, whenever you wish. You can stop me anytime. And it would be a kind of interaction. So I request faculty member and student both. So if you feel somewhere that you want to interact with me, please do unmute your mic and please talk to me. So it's not a lecture, it's a discussion. So before I move further, let me share my screen with all of you. And मैं इंग्लिश बोलने में बहुत अच्छा नहीं हूँ, हिंदी भी मेरी बहुत अच्छी है, तो मैं दोनों लैंग्वेज में कोशिश करूँगा कि आपसे बात की जाए. ठीक है डॉक्टर हरीश जी, सुगंध जी. जी जी, थैंक यू सर. सो लेट मी शेयर माई स्क्रीन विद ऑल ऑफ यू. So is this visible to all my screen, everybody? Thank you, sir. Thank you. So here is our topic. You can see everybody. A problem solving and ideation workshop. Now, the basic problem which we see as a student, we always complain that there are few or less job opportunities we have. So this is a basic concern. Do you really feel, student, that we have shortage of vacancy, we have a shortage of jobs? Let me see your reflection in your chat box. Say yes or no in your chat box, everybody. मेरा क्वेश्चन है आपसे कि आपको सचमुच लगता है कि आजकल जॉब अपॉर्चुनिटी कम है, आपको क्या लगता है? यस और नो में आप चैट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हैं सभी. ओके, आई पुष्पिता बनर्जी से या यास्मीन से या सैयद से यस. वेरी गुड. ओके, गो हैड एवरीबॉडी. प्रियंका, सो यू ऑल हैव अ वन परसेप्शन एंड वन ओपिनियन. थैंक यू रूमा, मंजरी, शुक्ला जी, थैंक यू वेरी मच. सो यू ऑल मेंशन अ वन कंसर्न, यू शेयर अ वन कंसर्न विद मी, that there is a problem, there is a issue, and the problem is this, there is a dearth of opportunity, job opportunity. Now, here, why do we have this perception? The reason is simple, that supply of skills are quite good, but on the other side, when you see a jobs, the job demand is less. So this has been the perception in India, that always there is a shortage of jobs, but on the other hand, lot of student every year they pass from higher education, and maybe you can think of your college, lot of student when they pass, they take degree as a bachelor degree or a master degree, they have less of job opportunity. So this is a very common problem. So I have solution for you. Are you ready, everybody,
to see that solution. So we'll give you one solution for this job problem. Second solution would be what kind of social problem we have nowadays. Whenever you see around, you will see a lot of social problem, and these all problems are linked with business, these all are linked with commerce, these all are linked with economics, and all these are linked with trading. So we'll talk about that also. So welcome again, and here you see let me go ahead and share my screen. This is me myself, Dr. Pushpinder Kumar, and I am expert of research methodology. And first basic problem, when you see around, it's a shortage of food nutrition. There's a shortage of food, a lot of people are dying due to hunger. And if you have a food, the quality of food is not so good, the nutrition value of food is not so good. It's not in India, you can see around the world, this is a main concern. Maybe in future you will see there would be a huge shortage of फूड. मुझे लगता है सबको ये प्रॉब्लम तो कॉमन लगती है कि कहीं ना कहीं हमारी कंट्री में या पूरे वर्ल्ड में अभी भी शॉर्टेज है फूड की, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं स्टिल दे आर डाइंग ड्यू टू हंगर. ऑन द वन साइड वी से दैट वी हैव सफिशिएंट फूड, बट यू विल सी द रियलिटी, वी हैव लॉट ऑफ यू नो पीपल डाइंग ड्यू टू हंगर. दिस इज अ वन सोशल कॉमन प्रॉब्लम, वेरी बेसिक प्रॉब्लम. And this problem has been there for many, many years. So as a student, as a research scholar, as a teacher, we all understand this food nutrition problem, that a lot of people are dying because they get food, but the nutrition value of food is not so high. So this is a one matter of concern. But directly as a student, we are not concerned with the, it's a responsibility of government and the government organization. Second, after food, you see the access to water. Maybe in future, a long time back, someone predicted that air and water would be sold, right? Because this is the basic necessity, water and air. And now you see there is a huge demand of mineral waters, and there is a, in especially Delhi, because we have a holiday, we all are at home. Because do you know why we are at home? It's not because of COVID-19. हम लोग घर पर हैं क्योंकि वायु में पोल्यूशन बहुत है, तो जब हम सांस लेते हैं तो वो पोल्यूशन हमारे शरीर में जा रहा है. तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि आप बाहर मत निकलिए, घर में रहिए. तो इसलिए अब शायद हम एयर भी परचेज कर रहे हैं, ऑक्सीजन भी परचेज कर रहे हैं, और वाटर भी परचेज कर रहे हैं. तो सेकेंड जो बेसिक कंसर्न है, बेसिक इशू है, वो वाटर का है. हम सबको पता है कि वाटर हो सकता है, लेकिन क्वालिटी ऑफ वाटर क्या है, क्या वो एक्सेसिबिलिटी है, सबको वाटर मिल रहा है इंडिया में या कहीं भी पूरे वर्ल्ड में, ये दो मेन तो इशू सबके साथ हैं, हम सबको पता है. तो दो ये मेन प्रॉब्लम है. थर्ड प्रॉब्लम क्या है, ये सारी प्रॉब्लम क्यों हो रही है? बेसिक रीजन इज क्लाइमेट चेंज. एंड व्हाई क्लाइमेट चेंज? दिस इज बिकॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन. दिस यू ऑल अवेयर ऑफ दैट. नाउ people, they are in a business of cutting tree. If there is no tree, there would be no climate, there would be no weather. When there is no perfect climate and weather, what will happen? You will see rain, you will see forest are not there, then rain will take away all the land or the soil, and the fertility of soil would be not there. So a lot of, you see all this, water, food and deforestation, climate change, they all are interlinked with each other. But do you think this is our concern? As a student of economics, as a student, undergraduate student, do we need to concern about all these? No. Generally, we are not directly linked with them, but there may be a government organization. Okay, I request you all, please mute your mic. Thank you. So, my question was, are we really responsible for deforestation, shortage of water, or this kind of social issue, social problem, or natural problem? Directly, we are not. But somewhere, as a student, we can contribute. We can make sure that we will take care that we will not use our personal vehicle. We will take care that if water is flowing, then we need to
do something so that it will not waste. This is, as a citizen, this is our responsibility, but it is not linked with, as a student, it's not linked with job, it's not linked with business opportunity, job opportunity. So my question is still there, that you all mention in my first question ki sahab bahut jyada jobs ki kami hai. Ab ye kami kyon hai, kya karan hai, uske bare mein baat karte hain ki sachmuch kami hai ya kami nahi hai. तो ये बेसिक प्रॉब्लम है. दो प्रॉब्लम और हैं, आप देख सकते हैं अभी जो करंटली प्रॉब्लम चल रही है. इस 5 मिनट में लूंगा ये जो मेन प्रॉब्लम है, उसके बाद हम अपना जो मेन सॉल्यूशन है उसकी बात करेंगे. सो द वर्ल्ड टुडे इज फुल ऑफ प्रॉब्लम्स. यू कैन सी द सीरियस प्रॉब्लम COVID-19. नाउ बिकॉज ऑफ COVID-19 आई हैव सीन लॉट ऑफ पीपल दे लॉस्ट देयर जॉब्स. But because of this serious problem, you see a lot of opportunity has arise. A lot of opportunity has been arise, and a lot of people, they are entering into a different kind of businesses. So earlier you were in job, but now you are looking for some business, some startups as an entrepreneur. So that may be nowadays a serious issue, that problem, a serious problem is that because of COVID-19, lot of people they have lost their jobs. लेकिन COVID-19 ने आपको एक opportunity भी दी है कि जो traditional आप job कर रहे थे, service कर रहे थे, अब आप वो job नहीं करना चाहते, आप वो service नहीं करना चाहते, अब आप कुछ और creative करना चाहते हैं. जैसे कि बहुत simple सा example लेता हूँ. आप लोगों में से कितने यूट्यूबर हैं, कितने ब्लॉगर्स हैं? Let me see your response. Write in your chat box if you are a blogger. Write yes. Nobody is there who is a blogger or have got YouTube channel. आप में से कोई नहीं है जिसका अपना YouTube channel हो या blogger हो, आप में से कोई? Write yes in your chat box, or if you are blogger, please unmute your mic and tell me what kind of YouTube channel or what kind of blogger you are. Oh, surprise, nobody is here as a blogger. Great. Anyone, any understand or okay, so any idea, anyone, please unmute your mic if you know about blogging and YouTube channel. Please unmute your mic and tell me. Any idea about blogging and YouTube? Anyone? Please unmute, don't hesitate. Okay. So this COVID-19, I have seen a lot of student and a lot of people, they started their YouTube channel and they started blogging also. Right? So this is a one opportunity which is very low basic opportunity. You're not supposed to do something that you need to have technical skills. You should not be expert of particular venture, but this is a very simple thing you can learn and you can enjoy, right? So we have an issue, but we have solution too, and we have opportunity too. You can see everybody. So let us move further. And second, as you all mentioned, the first question was that do you feel that there is a dearth of jobs? So second problem is unemployment, and because of COVID-19 unemployment has gone up. You all understand that, I believe. And now what is the problem, why we say that there is less jobs and a lot of people are unemployed? Have you ever thought that when student comes to school, right, do they really learn something? Do you feel that when students come to colleges or schools, we educate them, but or we teach them something, but really are they learning? My question to all of you, let me see your response, everybody. Put your response in your chat box. Do you think when student comes to colleges and schools, do they really learn?
Reply in your chat box, everybody. As I mentioned, it's an interaction. So I request you all, do you think mainly some student come to college schools to learn? Okay, main purpose is to learn. Okay, go ahead. So according to research, billions of students across whole world, they come to school. But unfortunately, 60 to 70%, they are not able to learn. They come to school, right? But somewhere they are not able to learn. Same thing with colleges, same thing with schools in India also. I tell you example. Now, the different government in different states, they are suggesting, they are recommending one rule that students should not fail. We should not fail students. Now, when you are sure that you will not fail, then do you think student will learn? आपको लगता है कि अगर जैसे कि आजकल चल रहा है, आपने देखा होगा बहुत कम बच्चे फेल होते हैं. मुझे अपना ध्यान है, जो मेरी एज के लोग हैं उनको ध्यान होगा, हमारे टाइम में वो स्कूल अच्छा माना जाता था जहां ज्यादा बच्चे फेल होते थे और बहुत कम बच्चे पास होते थे. आजकल का टाइम क्या है, हम जब दिल्ली में रहते हैं तो हमें भी पता है काफी चीजें. तो मेन इशू ये है कि बच्चा फेल नहीं होना चाहिए. अब जब बच्चा फेल नहीं होगा तो आपको लगता है क्या वो लर्न कर रहा है? ही इज डैम श्योर दैट ही वुड बी पास. सो नो क्राइसिस एट ऑल. तो जब तक वो क्राइसिस नहीं है, जब तक प्रॉब्लम नहीं है, आप लर्न नहीं करते. हमें ध्यान है जब हम पढ़ते थे. या थैंक यू श्वेता. या थैंक यू प्रियंका. मेंशन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट कम फॉर डिग्री नॉट फॉर लर्निंग. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. सो यहाँ पर एक लर्निंग हम टीचर्स के लिए भी है. क्या जब बच्चा आता है किस तरह की वैल्यूएशन है, किस तरह की लर्निंग है? क्या वो केवल मार्क्स के लिए आता है? तो जनरली जब हम स्कूल्स या कॉलेजेस की बात करते हैं, इवन नर्सरी स्कूल में देखा गया है कि जो बच्चा अच्छे सिक्योर कर रहा है मार्क्स, ग्रेड अच्छे मिल रहे हैं, उसकी फोटो लगा दी जाती है ना. तो अब आप अपने बच्चे पे प्रेशर डाल रहे हैं किस चीज का, कि भाई उसको ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लेने हैं, ज्यादा से ज्यादा ग्रेड लाने हैं. अब वो ग्रेड किस कॉस्ट पर है, अब आप सबको पता है किस कॉस्ट पर है. व्हेन यू प्रेशराइज योर स्टूडेंट, बिलीव मी, एजुकेशन का मतलब क्या है? एजुकेशन का मतलब क्या अच्छे ग्रेड्स हैं, अच्छे मार्क्स लाना है? और बहुत से स्टूडेंट बिलीव मी, दे आर अफ्रेड ऑफ मैथमेटिक्स, दे आर अफ्रेड ऑफ स्टडी, दे आर अफ्रेड ऑफ एजुकेशन. व्हाई? बिकॉज देर इज नो फन इन एजुकेशन, देर इज नो फन इन लर्निंग. सो दे रन अवे फ्रॉम स्कूल्स, दे ड्रॉप आउट फ्रॉम स्कूल्स. तो ये जो अनएम्प्लॉयमेंट वाला केस है, ये केस इसलिए है क्योंकि लर्निंग का क्राइसिस है, एजुकेशन की कोई बात नहीं है. जब आप डिग्री प्राप्त कर लेते हैं, यू आर एजुकेटेड, यू गॉट एजुकेटेड. बट प्रॉब्लम कहाँ है? क्या आपके पास वो स्किल्स हैं, क्या आपने वो लर्न किए स्किल्स, या आप केवल मार्क्स प्राप्त करने में लगे रहे? आप समझ रहे हैं मैं क्या बात कर रहा हूँ आप लोगों से? और ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं, चाहे वो बी स्कूल्स में हो, चाहे वो आईएम्स अहमदाबाद में हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ठीक है, आप मार्क्स प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन उसके पीछे क्या आपको स्किल्स मिल रहे हैं, क्या आपकी लर्निंग हो रही है, या केवल आपका एक ही ऑब्जेक्ट है, डिग्री मिल जाए, मार्क्स मिल रहा है, और उसके बाद आप अनएम्प्लॉयमेंट को और बढ़ाएं. लेकिन हमारा जो मेन इशू है वो हम कहते हैं लर्निंग हो, स्किल्स हो, मार्क्स भी आपको मिले, लेकिन उसके बाद आपके पास इतने स्किल्स हो कि लोग आपको डिमांड करें कि साहब हमें ये स्किल चाहिए, हमें ये लोग चाहिए, इस कॉलेज के बच्चे चाहिए, ऐसे ऐसे खन्ना गर्ल्स कॉलेज के बच्चे चाहिए, क्योंकि उनके पास लर्निंग है, उन्होंने लर्न किया और उनके पास स्किल्स हैं. तो ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है पूरे वर्ल्ड में. 70-80% जो स्टूडेंट हैं वो स्कूल तो जाते हैं बट दे आर नॉट एबल टू लर्न. सो विच क्राइसिस इज बिग, टेल मी, COVID-19 और लर्निंग? अब बताइए आपको कौन सा सबसे ज्यादा प्रॉब्लमेटिक लगता है, स्टूडेंट का लर्निंग क्राइसिस ज्यादा बड़ा है या COVID-19 ज्यादा बड़ा है? बताइए चैट बॉक्स में, बताइए सभी लोग बताइएगा. आई कैन सी 30 स्टूडेंट हैं अभी. ओके, यशवीन से लर्निंग क्राइसिस, थैंक यू यशवीन. नेहा से लर्निंग क्राइसिस, गुड. ओके, खुशी से इट्स अ कोविड, थैंक यू. प्रियंका से लर्निंग. पुष्पिता बनर्जी से इट्स अ लर्निंग, थैंक यू डियर स्टूडेंट, थैंक यू वेरी मच, माई वर्क इज डन, थैंक यू. रूमा बेगम, थैंक यू वेरी मच. काजल से लर्निंग क्राइसिस,
सो हाउ टू हैंडल दिस क्राइसिस? अब देखिए, बिगेस्ट प्रॉब्लम पता चल गई हमें हमारी प्रॉब्लम चल गई कि हमारे पास स्किल्स नहीं है, लर्निंग क्राइसिस है, इसलिए अनएम्प्लॉयमेंट है। ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन क्या है? जो ये ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूशंस इनोवेशन काउंसिल अंडर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, SS खन्ना कॉलेज, इसका मेन मकसद क्या है? ये जो इंटरेक्शन हो रहा है, इसका क्या मतलब है? सुगंधनी जी ने मुझे बुलाया है, इसका क्या मतलब है? आपकी टीम, मंजरी मैडम है आपके साथ यहाँ पर, क्या क्यों हम ये इंटरेक्शन कर रहे हैं? इस इंटरेक्शन का मतलब यही है, चाहे वो टीचर हैं चाहे स्टूडेंट हैं, वी शुड ऑल क्रिएट अ सच काइंड ऑफ एनवायरमेंट इन स्कूल्स एंड कॉलेजेस सो दैट वी कैन ऑल लर्न, एंड व्हेन वी ऑल लर्न देन दिस अनएम्प्लॉयमेंट विल बिकम एम्प्लॉयमेंट, एंड दिस इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ कॉलेज एंड स्कूल्स, कि स्किल डेवलप करो स्टूडेंट्स में, उनकी लर्निंग करो और अनएम्प्लॉयमेंट को कम करो। देर इज नो अनएम्प्लॉयमेंट, बिलीव मी। वेर इज द प्रॉब्लम? स्किल्ड एंड लर्निंग क्राइसिस। सो श्वेता, थैंक यू वेरी मच, यू ऑल्सो मेंशन सौम्या पांडे, थैंक यू वेरी मच, यू ऑल आर हियर विद मी, थैंक यू वेरी मच ऑल। सो नाउ यू अंडरस्टैंड वॉट इज द मेन प्रॉब्लम, एंड टूडे वी आर हेयर बिकॉज आर टॉपिक यू नो प्रॉब्लम सॉल्विंग, सो नाउ वी अंडरस्टैंड वॉट इज द प्रॉब्लम, राइट? एंड फ्रॉम इकोनॉमिक्स, फ्रॉम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू, राइट, दिस वॉज द सोशल प्रॉब्लम, फूड, वॉटर, राइट, लर्निंग क्राइसिस एज ए स्टूडेंट। नाउ लेट अस गिव सम ओरिएंटेशन फ्रॉम बिजनेस साइड और इकोनॉमिक्स और मैनेजमेंट साइड, राइट? सो हेयर यू सी सम बिजनेस इशू, वी ऑल हैव अ कंसर्न अबाउट प्रोडक्ट क्वालिटी, राइट? वी गेट प्रोडक्ट, देर इज नो डर्थ ऑफ प्रोडक्ट्स, बिलीव मी, देर इज नो डर्थ ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, गुड्स एंड सर्विसेज बहुत हैं, लेकिन दिक्कत क्या है? उसकी क्वालिटी, राइट? आप कोई प्रोडक्ट बाय कीजिए, अभी मैंने अपनी गाड़ी को सर्विस के लिए भेजा, जब भी वो सर्विस करते हैं, दो तीन बार जाती है वो गाड़ी, दो तीन दिन के बीच में, क्योंकि एक बार में वो क्वालिटी सही देते नहीं है और वो सर्विस सही नहीं कर पाते। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। सो वेन एवर यू टेक एनी सर्विस, अब ये सर्विस कौन कौन सी हो सकती है? एजुकेशन, क्लासरूम भी सर्विसेज है, हॉस्पिटल में जाते हैं, हॉस्पिटल भी सर्विसेज दे रहा है आपको, बैंक भी सर्विसेज दे रहा है आपको, आपने कॉमर्स में पढ़ा होगा, इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, बिजनेस ये सर्विसेज क्या होते हैं। तो जो क्वालिटी ऑफ गुड्स हैं वो भी क्वेश्चन मार्क हैं बिग, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज हैं वो भी बिग क्वेश्चन मार्क हैं। तो ये सबसे पहला बिजनेस इशू ये है। सेकेंड है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट। आजकल आपने देखा होगा COVID-19 में सब लोग कहते हैं इम्यूनिटी बूस्टर, किस तरह के प्रोडक्ट चाहिए जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करें, और लोग आजकल जो खाने के प्रोडक्ट्स हैं, इस तरह के प्रोडक्ट हैं, वो क्या चाहते हैं कि वो प्रोडक्ट्स ऑर्गेनिक हो। ज़्यादातर जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं सब किस तरह के हैं? केमिकल ओरिएंटेड है, राइट? तो मुझे ध्यान है किया सरकार, मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, किया सरकार मुंबई में मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती थी, तो बड़ी खुश थी जब भी वो भाजी मार्केट जाती थी, मंडी जाती थी, सब्जी मंडी, वो देखती थी कि फ्रूट्स बहुत कलरफुल हैं, बैगन देखा बहुत कलरफुल है, टमाटर तो बहुत लाल आते हैं आजकल, तो बड़ी खुश थी कि भाई बहुत सुंदर मैं फ्रूट्स लेकर आती हूँ, वेजिटेबल लेकर आती हूँ, और बहुत खुश थी वो। एक दिन उसको मुंबई से बाहर जाने का चांस मिला, किसी काम से गए वो लोग अपने प्रोजेक्ट में, तो उन्होंने देखा कि जो किसान है, जो फार्मर्स हैं, वहाँ पर कलीफ्लावर, जो फूल गोभी है वो उगा रहे हैं, और फूल गोभी पर जब थोड़ी बड़ी हो जाती है तो उसमें वो क्या करते हैं, एक सैशे आता है केमिकल का, एक सैशे निकालते हैं, जैसे शैम्पू का सैशे होता है ना, वो शैम्पू का सैशे निकालते हैं और हर कलीफ्लावर पे डाल देते हैं, हर फूल गोभी पे डाल देते हैं वो। और इसी तरह जितने किसान हैं वो अपने बैग पर लेकर जा रहे हैं स्प्रे, केमिकल स्प्रे। तो उसने देखा कि ये जो कलरफुल प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, फ्रूट्स आ रहे हैं, वेजिटेबल आ रहे हैं, फ्रेश फ्रूट्स वेजिटेबल आ रहे हैं, इसमें तो सब में केमिकल है। तो उसको बड़ा दुख हुआ कि मैं अभी तक जो खा रही थी वो केमिकल वाले प्रोडक्ट्स खा रही थी। तो अब लोगों ने डिसाइड किया, उसने डिसाइड किया कि मैं कुछ ज़मीन लूंगी और वहाँ पर ये केमिकल वाले जो छिड़काव हैं, केमिकल वाले जो पेस्टिसाइड हैं, ये मैं बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगी। और उसने यही किया, और जो नीम की पत्ती आती हैं उससे उसने पेस्टिसाइड बनाया, और उसको कीटाणु जो होते हैं गोभी का या किसी भी जो भी आप पौधा होता है आपका उस पर यूज़ किया, उसने कोई केमिकल प्रोडक्ट नहीं यूज़ नहीं किया, केमिकल यूज़ नहीं किया, और उसने देखा इतना अच्छा उसका ग्रोथ हुई, जो भी उसने वेजिटेबल फ्रूट्स वहाँ ग्रो किए थे, और उनकी बहुत डिमांड हुई। तो आजकल ये बहुत ज़रूरी है। सेकंड जो बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, क्या आप क्वालिटी दे सकते हैं, क्या आप ऑर्गेनिक प्रोडक्ट दे सकते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम है और सॉल्यूशन क्या है? ऑर्गेनिक। सो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स मीन्स गुड्स, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज हमने डिस्कस किया आपके साथ,
दूसरी क्या चीज है, मान लीजिए आजकल क्या है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है जो मोनोपोली की तरफ जा रहा है। कुड यू प्लीज म्यूट योर माइक, किसी का माइक ऑन है। कि भाई अपना माइक प्लीज म्यूट कर लीजिए एवरीबॉडी। थैंक यू वेरी मच। स्टिल आई थिंक ओके, सो अदर जो बिजनेस की प्रॉब्लम है, वी हैव स्टिल फ्यू सेलर। बड़ी बड़ी कंपनी MNCs ही सारी छोटी छोटी कंपनियों को एक्वायर कर लेती हैं और उनका बिजनेस चलता रहता है। छोटी कंपनियों के साथ क्या होता है, थोड़े दिन बिजनेस रन करती हैं, वो डिसअपियर हो जाती हैं क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियां उसको ले लेती हैं। क्या हम लोग सब कोशिश नहीं कर सकते कि क्यों ना बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ कम्पीट करें? और बड़ी कंपनी के साथ कम्पीट करना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि बड़ी कंपनी जो है हर जगह हर वैल्यू नहीं दे सकती, आपको लोकल प्रोडक्ट्स भी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आप सब घर में पनीर बनाते हैं अपने घर में, तो पनीर क्या आप मल्टीनेशनल कंपनी से लाते हैं? क्या सभी लोग अमूल से लेते हैं पनीर, या दही लेते हैं सब लोग, ब्रांडेड दही लेते हैं क्या? तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, अभी भी कम से कम 70-80% प्रोडक्ट्स हैं जो हम ब्रांडेड नहीं लेते, लोकल लेते हैं। क्या आप लोकल प्रोडक्ट्स में ऐसी क्वालिटी पैदा कर सकते हैं? मैं एग्जांपल देता हूं आपको, हमारे यहाँ घर के पास हमारे एक स्टूडेंट हैं, अनफॉर्चुनेटली 5 ईयर बैक उनके फादर की डेथ हो गई, और उनके फादर का था मिल्क बिजनेस, केवल मिल्क बेचते थे वो। इस स्टूडेंट ने क्या किया, इसने IIM बेंगलोर गए, वहाँ से 1 साल का जो उनका प्रोग्राम होता है वो अटेंड किया, और वापस आकर देखा कि जो फादर का बिजनेस है उसको आगे कैसे आगे बढ़ाएं। तो उसने देखा कि ये मिल्क का बिजनेस ना बड़ा गंदा बिजनेस है, कि सुबह 4 बजे उठना पड़ता है मिल्क बिजनेस में। तो उसने उस बिजनेस को स्टॉप किया और क्या किया कि बाय प्रोडक्ट्स ऑफ मिल्क, बाय प्रोडक्ट्स का मतलब कि जो मिल्क से प्रोडक्ट्स बनते हैं उनका उसने बिजनेस शुरू किया। क्या बिजनेस शुरू किया? सबसे पहले शुरू किया उसने, इंट्रोड्यूस किया 3 तरह का पनीर, और उनका नाम रखा हॉट पनीर। हॉट क्या मतलब, वो कहता है कि सुबह हम दूध निकालते हैं, कलेक्ट करते हैं करीब 5 से 6 बजे के बीच में, 10 बजे तक हम उसको प्रोसेस करते हैं, और 12 बजे हमारा पनीर अवेलेबल होता है, और शाम को 6 बजे तक पनीर बिक जाता है। सो फ्रेश मिल्क मिल्क एंड दी पनीर ऑल्सो। अब आप सोचिए, अगर आपको इतना गर्म पनीर मिल रहा हो जिसमें दूध सुबह लिया गया हो, दोपहर तक बना दिया हो पनीर 12 बजे तक, और शाम को 6 बजे तक सोल्ड आउट हो गया हो सारा पनीर, तो आपको नहीं लगता कि वो पनीर अच्छा होगा? सब लोग उस पनीर की डिमांड करेंगे। और इस व्यक्ति ने अब 10 तरह के पनीर निकाले हैं, और अलग अलग सोया पनीर निकाला है, और उसके साथ साथ क्या किया कि पनीर विद लेस फैट विद हाई प्रोटीन। किन के लिए? लोग जो स्टूडेंट जिम जाते हैं, आप में से कोई जिम जाता है? दिखते हैं, आप लोग को पता होगा, बहुत सारे, मैं भी जाता हूँ, सुगंध जी भी जाते होंगे। तो जो लोग जाते हैं उन्हें सोया मिल्क या सोया पनीर जिसमें प्रोटीन ज़्यादा होता है, फैट लेस होता है, हम लोग सब इसको यूज़ करते हैं। तो इस स्टूडेंट ने वो काम किया कि भाई उसने देखा मार्केट में क्या हो रहा है, उस तरह से उस बिज़नेस को शुरू किया। कैन यू बिलीव, आज की तारीख में हर सेकेंड कम से कम 5 से 10 कस्टमर उसकी दुकान पर खड़े होते हैं। कैन यू बिलीव इट, इतनी डिमांड है उसके प्रोडक्ट्स की, इतनी डिमांड है। उसको मार्केटिंग करने की जरूरत नहीं है, MNCs से फाइट करने की जरूरत नहीं है। MNCs खुद आती हैं कि हम आपसे कोलाबरेट करना चाहते हैं, कहते हैं नहीं मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं। तो डिमांड बहुत है, क्या हमारे पास सेलर्स हैं? बहुत कम सेलर्स हैं, ये एक बिजनेस हमारी इशू है। देन सबसे इंपॉर्टेंट जो आजकल है कि हमारी जो इकॉनमी है 70-80% किससे रन होती है? सर्विसेज से। GDP में भी सबसे ज़्यादा रोल किसका है? सर्विसेज का। तो क्या हम सच में वो कस्टमर केयर, वो कस्टमर राइट्स के बारे में बात करते हैं? हमारे यहाँ अगर आप SBI में जाएं और HDFC बैंक में जाएं, क्या आपको अंतर मालूम लगता है? थोड़ा सा फर्क मालूम पड़ता है, बताइए। Whenever you go to SBI और HDFC, किस तरह का अंतर है, कोई बताएगा? अनम्यूट कीजिए अपने माइक को। प्राइवेट बैंक ले लीजिए, कोई एक्सिस बैंक ले लीजिए, HDFC ले लीजिए, ICICI ले लीजिए, और SBI ले लीजिए, क्या फर्क है दोनों में? कोई भी अनम्यूट कीजिए और बताइए, डोंट हेजिटेट। आप हिंदी में ही बात कर सकते हैं, इंग्लिश में ही बात कर सकते हैं। किसी का अकाउंट हो? अच्छा, ओके ओके ओके
ओके ओके सर, थैंक यू। तो यस या दो, हाँ कोई बात नहीं। यहाँ एग्जाम्पल दिया है किसने, सर्विस क्वालिटी। यस सर, SDFC बैंक इज मेनली अ कमर्शियल बैंक एंड SBI इज ए नॉन कमर्शियल बैंक। ये दोनों ही कमर्शियल बैंक हैं, बस एक फ़र्क है, जब आप SBI में जाते हैं तो किस तरह की सर्विसेज वो ऑफर करते हैं, SDFC में जब जाते हैं या प्राइवेट बैंक में जाते हैं तो किस तरह की सर्विसेज वो ऑफर करते हैं। हमारे यहाँ कस्टमर केयर का या सर्विसेज का इतना ज़्यादा क्वालिटी नहीं है या ज़्यादा कंसर्न नहीं है। अगर आप USA में जाते हैं, USA में अगर बैंक में जाते हैं, तो जो लोग आपको सर्व कर रहे हैं वहाँ पर, दे आर नॉट सपोज टू सेट, उनकी चेयर नहीं होती बैठने के लिए। क्यों नहीं होती? कि ये माना जाता है कि जो आपको सर्विसेज दे रहा है, जो पब्लिक डीलिंग कर रहा है, वो इतना अटेंटिव, इतना विजिलेंट होना चाहिए कि कस्टमर की जो भी उसकी रिक्वायरमेंट है वो उसको पूरा करे। तो उनको बैठने के लिए नहीं कहा जाता, सीट नहीं दी जाती बैंक्स में, इतना डेडिकेटेड जॉब है सर्विसेज का। और हमारे यहाँ इंडिया में क्या होता है, आप जाइए SBI में, वो कहेगा जी आज वो छुट्टी पर है, फिर कहेगा आज मशीन काम नहीं कर रही है, फिर कहेगा आज नेटवर्क नहीं है। तो आप कहोगे हे भगवान, इससे अच्छा तो इस बैंक से मैं अपना अकाउंट बंद करा के किसी प्राइवेट में खोल लूँ। तो ये जो बिजनेस इश्यूज हैं, क्या हम लोग कहीं ना कहीं कोई सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं एज ए स्टूडेंट? और मैं आपको मजे की बात बताता हूँ, ये प्रॉब्लम्स तो हैं लेकिन सोल्यूशन कौन लेके आएगा? क्या ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है? क्या ये टीचर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हम सब मिलकर कुछ कर सकते हैं। और हमारे कॉलेज में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में जब स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में आते हैं, तो जो भी वो इस तरह की कोई प्रॉब्लम देखते हैं, तो फर्स्ट ऑफ फर्स्ट उसके लिए वेबसाइट क्रिएट करते हैं, सॉल्यूशन क्रिएट करते हैं और सर्विसेज देते हैं लोगों को। जैसे एग्जाम्पल देता हूँ, जब भी फर्स्ट ईयर में स्टूडेंट आते हैं हमारे कॉलेज में, तो वो क्या करते हैं, वो देखते हैं कि यार हॉस्टल तो मिलेगा नहीं सबको, सबको पता है हॉस्टल बहुत लिमिटेड होते हैं, चाहे बॉयज़ के चाहे गर्ल्स के। अब आपको क्या करना पड़ेगा, PG में जाना पड़ेगा। अच्छा ये बताइए, आप मेरी बात समझ में आ रही है आप सबको? यस और नो लिखिए जरा चैट बॉक्स में। मैं जो बात कर रहा हूँ आपसे, जिस तरह से, वो आपको समझ आ रही है या सब हवा में जा रहा है? ओके, प्रियंका से यस, फिन से यस, व्हाट अबाउट अदर्स? पुष्पिता, ओके, अंकित, थैंक यू अंकिता त्रिपाठी, थैंक यू सिद्रा खान, थैंक यू वेरी मच, ओके, यू ऑल आर विद मी, थैंक यू वेरी मच। तो अब स्टूडेंट के पेरेंट्स और स्टूडेंट जब फर्स्ट ईयर में आते हैं, तो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि कहाँ रहें, PG कहाँ मिलेगा। तो वो आसपास सब गलियों में जाते हैं, कई बार कॉस्टली मिलता है, कई बार नहीं मिलता, तो बड़ी दिक्कत आती है। तो हमारे यहाँ फर्स्ट ईयर स्टूडेंट ने, तीन चार स्टूडेंट ने मिलके क्या किया, एक वेबसाइट क्रिएट की कि जितने भी वहाँ पर हॉस्टल हैं उसकी सारी इंफॉर्मेशन, क्या क्या चार्जेस हैं, क्या क्या फैसिलिटी हैं, क्या उनके मोबाइल नंबर, सारी इंफॉर्मेशन दे दी। अब आपको क्या करना है, आपको कोई गली में जाने की जरूरत नहीं है, सारी इंफॉर्मेशन और उसका रिव्यू भी दिया कि जो ऑलरेडी स्टूडेंट वहाँ रहते हैं उन्होंने उनसे कहा फीडबैक दो, आपकी क्या क्या फैसिलिटियाँ अच्छी हैं या ख़राब हैं, खाना किस तरह का है, क्वालिटी क्या है, सब कुछ दिया। तो हमारे यहाँ स्टूडेंट इस तरह के छोटे छोटे स्टार्टअप्स, इस तरह की छोटी छोटी सर्विसेज शुरू करते हैं और फर्स्ट ईयर में करते हैं, थर्ड ईयर तक उनको बेच देते हैं, थर्ड ईयर में जाके दूसरा स्टार्टअप शुरू कर देते हैं। तो जो भी आपको लगता है बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम है, चाहे सोशल प्रॉब्लम्स हैं, उन सबको देखिए एज ए स्टूडेंट। और मैं बताता हूँ, इससे बड़ी लर्निंग कोई नहीं है। जब तक आप अपना कुछ नहीं शुरू करोगे, जब तक आप इसमें नहीं जाओगे, जब तक आप इसको नहीं सीखोगे, आप सोल्यूशन, आपकी स्किल लर्न हो ही नहीं सकती, क्लासरूम में तो कम से कम नहीं होती। मैं नहीं कह रहा, डॉक्टर अब्दुल कलाम ने कही है, मैं आगे दिखाता हूँ क्या कहा है उन्होंने, ठीक है, चलें आगे। चलो अब आप देखिए, यहाँ पर बिजनेस को आप प्रॉब्लम समझते हैं या सॉल्यूशन समझते हैं, लिखिए अपने चैट बॉक्स में। अगर आप बिजनेस शुरू करते हैं अपना, तो आपके लिए वो सॉल्यूशन होगा या प्रॉब्लम है? बहुत सारे लोगों के लिए हेडेक है कि यार मैं बिजनेस, आई कांट गो टू बिजनेस, आई कांट डू एनी बिजनेस, दिस इज नॉट माई कप ऑफ टी। बट आफ्टर दिस लेक्चर आई बिलीव एवरीबडी विल से द बिजनेस इज ए सॉल्यूशन नॉट ए प्रॉब्लम, राइट? थैंक यू प्रियंका, सौम्या, थैंक यू सॉल्यूशन फॉर मी एंड फॉर अदर्स, थैंक यू। सो विथ दिस जस्ट वन वन एग्जाम्पल यू सी कि कितना सिंपल सी चीज है, कोई बड़ी बात नहीं है कुछ शुरू करने में। और यही हमारा मकसद है इस जो इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल है, कि आपको लगता है कि आप क्रिएटिव हैं, आपको लगता है अब आप इनोवेटिव हैं, इट क्रिएशन, क्रिएटिविटी, इनोवेटिव, ये तो हमारी दूर तक हमें नहीं पता क्या चीज़ होती है, क्योंकि हमारा मेन मकसद क्या है कि बस हमारे पेरेंट्स क्या चाहते हैं हमसे, क्या एक्सपेक्टेशन है उसकी, कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेकर आए, मैक्सिमम मार्क्स लेके आए, उसके बाद क्या होगा, जो घर बैठेंगे खाली, ठीक है?
या किसी चीज की तैयारी कर रहे होंगे, क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि कोई बिजनेस जो प्रॉब्लम वाला है उसको सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाए। और फिर देखिए मैजिक, आप विश्वास नहीं करेंगे। चलिए एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। हमारा एक स्टूडेंट, उसका नाम है निपुण जैन। क्या नाम है लिखिए, क्या बताया मैंने, क्या नाम है उसका, चैट बॉक्स में लिखिए क्या बताया। निपुण जैन, NIPUN, निपुण जैन लिखिए सब लोग चैट बॉक्स में। उसे लगेगा कि हाँ आप सब बैठे हैं मेरे साथ। थैंक यू थैंक यू। अब निपुण जैन ने 2013 में हमारे यहाँ से BCom ऑनर्स किया, और हमारे यहाँ क्योंकि प्लेसमेंट मिल जाता है तो उसने EY MNCs को ज्वाइन किया और 2 साल वहाँ काम किया। रोज मेट्रो से जाता था, रोज आता था, तो बड़ा परेशान था कि यार सेम जॉब है, सेम काम है, मैं कंपनी के लिए 2 लाख अर्न करता हूँ, कंपनी मुझे बस 30-40 हज़ार रुपये देती है बस। लेकिन एक काम है कि भाई आप कहाँ काम कर रहे हो, MNC से, कहाँ से पास आउट हुए, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। तो मैंने उसको कहा, तो मैंने कहा तू पागल है, तू गधा है क्या, तू 2 लाख रुपये अर्न कर रहा है कंपनी के लिए और कंपनी कितनी देती है तुझको, 30 हज़ार रुपये, तो उससे ज़्यादा बड़ा गधा तो कोई नहीं देखा मैंने। तो उसको क्लिक किया कि सर आप बिल्कुल सही कह रहे हो, ये तो बड़ा काम खराब हो गया कि मैं इतना पैसा कमा के दे रहा हूँ कंपनी को और कंपनी मुझे छोटा सा अमाउंट दे रही है। तो उसने वो जॉब छोड़ दिया। अब भाई उसकी मदन ने कहा कि अब ये क्या कर रहे हो भाई, ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, तूने जॉब ही छोड़ दिया इतना बड़ा। तो उसने कहा कि मैं अपना कुछ शुरू करता हूँ। अब जैन फैमिली को बिलोंग करना, अब आप देखिए कि किस तरह के बिजनेस में जाना चाहिए। तो वो अब उसको लगा कि यार आज संडे है, काम करते हैं, हेयर कट के लिए जाता हूँ मैं सैलून। और वो अपने सैलून में गए वहाँ पर, तो उसने देखा कि जो सैलून में जो बड़े लोग आते हैं हेयर कट के लिए वो तो ठीक है, लेकिन जो छोटे छोटे बच्चे, आपने देखा है कभी जब छोटे बच्चे हेयर कट के लिए आते हैं नाई की दुकान पे या सैलून में, तो क्या स्थिति होती है, ह्यू एंड क्राई। आई मीन ऐसा होता है कि बच्चा कहता है कि मैं कहाँ आ गया, क्या हो रहा है मेरे साथ, वो बस क्राई करता है, रोता है, बहुत ज़्यादा रोता है। तो उसने देखा कि ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि बच्चों के जब बाल काटे जाते हैं छोटे बच्चों के, तो वो तो हंगामा कर देते हैं शॉप पर। तो उसने एक सॉल्यूशन लेकर आया और उसने एक ब्रांड डेवलप किया जिसका नाम है नाटी नीनो। क्या नाम है, नाटी नीनो, आप देख सकते हैं वेबसाइट। तो उसने ये मॉडल टाउन में एक छोटा सा शोरूम शुरू किया, एक सैलून शुरू किया फॉर किड्स, बच्चों के लिए केवल। और वहाँ पर टीवी रखा और वहाँ पर टॉयज रखे, बहुत सारी चीज़ें रखी। और आपको विश्वास नहीं होगा कि व्हेन चिल्ड्रन कम टू दिस प्लेस दे एंजॉय दिस प्लेस। वहाँ पर आप वो चिल्लाना या ऐसा नहीं होता, ह्यू एंड क्राई नहीं होता, चिल्ड्रन स्टार्ट लाइकिंग दैट प्लेस। और स्लोली स्लोली उसने बहुत सारे इवेंट शुरू किए जो चिल्ड्रन से रिलेटेड हैं। तो उसने छोटी सी प्रॉब्लम को लिया और बहुत बड़ा सोल्यूशन प्रोवाइड कर दिया। तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम आपको नहीं देखनी, बहुत बड़ा सोल्यूशन नहीं देखना, छोटी सी प्रॉब्लम, छोटा सा सोल्यूशन लेकर आना है। अब कंप्लेन उसकी क्या थी कि उसके पापा, उसकी मदर बहुत गुस्सा थी कि तूने नाई की दुकान खोली है। कहता नहीं, आई मीन इट्स अ बिजनेस। आजकल लोग ये नहीं कहते कि आप नाई की दुकान है या क्या है, बिजनेस मीन्स बिजनेस, आप क्या सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हो। अब क्या था कि जितने भी हमारे स्टूडेंट्स थे वो बड़ी बड़ी MNCs में काम कर रहे थे, विदेश चले गए, कोई गूगल में काम कर रहा है, कोई कहीं कर रहा है। मैंने किसी को नहीं बुलाया कॉलेज लेक्चर के लिए, केवल निपुण को बुलाया क्योंकि उसने एक ऐसा काम किया था जो आज तक किसी ने किया। अब उसने, जब मैंने उसको लेक्चर को लेने के लिए बुलाया, तो उसने फेसबुक पे डाला कि सी डॉक्टर पुष्पेंद्र हैज इन्वाइटेड मी इन किरोड़ीमल कॉलेज टू डिलीवर अ लेक्चर बिकॉज आई स्टार्टेड माई ओन स्टार्टअप। तो पूरे जो स्टूडेंट थे अभी तक के वो सरप्राइज हो गए कि पुष्पेंद्र सर ने तो हमें नहीं बुलाया, हम तो बहुत बड़ी कंपनी में काम करते हैं लेक्चर के लिए, और केवल निपुण को बुलाया। और फेसबुक पे उसकी बहुत लाइक्स हुए, और हम चाहते क्या हैं, पैसा तो कमाएं, नेम और फेम भी हो हमारा। और उसका इतना नाम हुआ कि उसको कई FM रेडियो और कई कई पुरस्कार मिले हैं केवल इसीलिए कि उसने इस तरह का एक यूनिक बिजनेस शुरू किया। तो आपको क्या लगता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी की जरूरत है, बहुत बड़ा इनोवेटिव होना चाहिए। आपको क्या लगना चाहिए कि बिजनेस की प्रॉब्लम देखी और उसको सोल्यूशन ऑफर कर दिया, तो प्रॉब्लम सबसे बड़ी है कि कैसे बड़ा करें उसको, उसका इम्पैक्ट क्या होना चाहिए, हमारे पास रिसोर्सेज की कमी है, ये सब इकोनॉमिक्स वालों की टर्म्स हैं, हम सब जानते हैं, कॉमर्स वालों की टर्म्स हैं, ये सब जानते हैं, सबको पता है ये वाली टर्म्स है ना। तो ये देख लीजिए, ये तो सबको पता ही है, मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा, ये थोड़ा थियोरेटिकल है कि स्केल का मतलब बड़े से बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हम छोटा सा शुरू करके धीरे धीरे उसको स्केल करें, बड़ा करें, और उसका इम्पैक्ट क्या होना चाहिए, इम्पैक्ट सोसाइटी पर क्या होना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि हम दिवाली पर, होली पर, जब भी हमारे यहाँ फेस्टिवल आते हैं किस तरह का स्वीट देखते हैं, हम देखते हैं फ्रेश,
जहाँ एडल्ट्रेशन ना हो मिल्क में। तो जो हमारे स्टूडेंट हैं, जब उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने कहा कि हमारे पास एक मशीन है जो उसने जर्मनी से मंगवाई कि आप अपने घर से मिल्क ले आइए, किसी भी तरह का जो भी आप मिल्क लेते हैं, हम आपको टेस्टिंग करेंगे उस मिल्क का और आपको बताएंगे उसमें फैट कितना है, वाटर कितना है, और हम अपना वाटर दिखा अपना मिल्क दिखाएंगे, उसमें दिखाएंगे फैट कितना है और मिल्क कितना है। तो उसने दो काम किए, ट्रस्ट विन किया, ट्रस्ट डेवलप किया, जितने भी लोग हैं हमारे वहाँ पर एरिए में, ट्रस्ट डेवलप करना सबसे मुश्किल काम है। तो ये जो सेकेंड पॉइंट है इम्पैक्ट, ये किससे रिलेटेड है कि जो भी आप काम करें उसमें सबसे पहले जो लोग हैं, कंज्यूमर हैं, कस्टमर हैं, जो भी स्टेक होल्डर हैं, उनमें वो विश्वास, वो ट्रस्ट पैदा करें। ठीक है, आप सब मेरे साथ हो मुझे लगता है। और उसके साथ साथ रिसोर्स तो स्केयरसिटी होती है, लिमिटेड रिसोर्स हैं हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं, लेकिन उन रिसोर्सेज को कैसे यूज़ करें कि जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रॉफिट हो, हमारी वेल्थ बढ़े। और सबसे अच्छा क्या है कि ज़्यादातर हम जो लोग हैं कंज्यूमर हैं, हमारे बहुत सारे लोग कम ऐसे लोग हैं जो प्रोड्यूस करते हैं चीज़ों को। तो मैं आप सबको अर्ज करता हूँ, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी प्रोड्यूसर बन सकते हैं या कंज्यूमर ही रहेंगे हमेशा। और आप देखते हैं कि जो बिजनेस कन्वेंशनल विजडम है वो क्या है, देखते हैं। सबको पता होगा बिजनेस प्रॉफिट्स फ्रॉम कॉजिंग सोशल प्रॉब्लम। जितने भी बिजनेस हैं आजकल वो सबसे पहले क्या कर रहे हैं, अच्छा आप देखिए ये जो आता है वायरस वाला एंटीवायरस, वो सबसे पहले क्या करते हैं, पहले वायरस क्रिएट करते हैं और सॉल्यूशन ले आते हैं एंटीवायरस। इसी तरह आजकल जितने भी आ रहे हैं आपके पास, डेसन वालों का एयर प्यूरीफायर आता है ना, वो क्या करते हैं, हम क्या कर रहे हैं, एयर को प्यूरीफायर करते हैं। इसका मतलब ऑलरेडी लोगों ने कोशिश की है कि जो हमारी एयर है उसको पोल्यूशन पोल्यूटेड किया जाए। तो आजकल जो प्रॉफिट हम कमा रहे हैं ज़्यादातर वो क्या कर रहे हैं, हम जो सोशल प्रॉब्लम हैं उनके सॉल्यूशन लेकर आ रहे हैं, उससे प्रॉफिट कमा रहे हैं, है ना। तो बिजनेस कॉजिंग सोशल प्रॉब्लम्स, ठीक है, ये कन्वेंशनल हमारी विजडम है। लेकिन होनी क्या चाहिए, आइए देखते हैं। न्यू थिंकिंग क्या है, न्यू थिंकिंग है बिजनेस प्रॉफिट्स फ्रॉम सॉल्विंग सोशल प्रॉब्लम। तो आप किस तरफ हैं, आप इस तरफ हैं जहां पर यू कॉज सोशल प्रॉब्लम, और या आप यहां पर हैं कि यू अर्न प्रॉफिट बाय सॉल्विंग सोशल प्रॉब्लम। बताइए आप किस तरफ हैं, न्यू थिंकिंग में हैं इस वाली पर जहां पर जो बहुत सारी सोशल प्रॉब्लम आपको देख रही होंगी आप बैठकर उनका सॉल्यूशन लेकर आते हैं, या आप इस तरफ हैं कन्वेंशनल विजडम, बताइए। ये हो गई फर्स्ट और ये हो गई सेकेंड, आप किस पर हैं, किस तरफ हैं, बताइए। यस फिन से बाय सॉल्विंग सोशल प्रॉब्लम, ओके गो हैड एवरीबॉडी, लेट मी सी न्यू थिंकिंग। थैंक यू पुष्पिता, सभी आंसर दीजिए, आप कहाँ पर हैं, आप सोशल जो प्रॉब्लम है उनको कॉज बनते हैं, आप इस तरह का प्रॉफिट करना चाहते हैं, या प्रॉफिट आपको इस तरह से चलना चाहिए जो सोशल प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन लेकर आए, ठीक है। तो मुझे लगता है ज़्यादातर लोग इस तरफ होंगे कि वो चीज़ों का सॉल्यूशन लेकर आना चाहते हैं। और सॉल्यूशन क्या है कि आप अपने आप बिजनेस को किस तरह देखते हैं और दूसरे लोग आपके बिजनेस को कैसे देखते हैं। तो आप अपना बिजनेस देखते हैं कि ये सोशल प्रॉब्लम को क्रिएट करेगा या सॉल्यूशन लाएगा सोशल प्रॉब्लम के लिए, तो वो आपको देखना है वो कैसे है। अब देखते हैं, जो मेरा मेन कंसर्न था कि सचमुच अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, जॉब्स की कमी नहीं है, कमी किस चीज की है, लैक ऑफ स्किल्स। अब ये स्किल्स क्या है, कोई बता सकता है चैट बॉक्स में स्किल्स क्या होते हैं, कोई भी आप में से आइडिया हो स्किल्स क्या होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट स्किल क्या है लाइफ का। ओके वेरी गुड, और कोई बताइए, किसी को आइडिया हो या चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखिए ये जो नेक्स्ट स्लाइड आने वाली है ये मैंने IIM अहमदाबाद से लिया, और उसके बाद मुझे पता चला ये तो NCERT की 12th बुक में दिया हुआ है, 12th क्लास की जो बुक है NCERT की उसमें दिया हुआ है ये कॉन्सेप्ट, और ये कॉन्सेप्ट क्या है देखते हैं। तो कई बार टीचर गुस्सा हो जाते हैं कि सर ये, यस सर, या
मेरी स्लाइड नहीं दिख रही आपको सुगंधी माई। अरे हाँ, अरे अरे अरे, 1 मिनट, अब मेरी फोटो नजर आ रही है शायद, पूरी फोटो नजर आ रही है आप? अब मैं शेयर करता हूँ स्क्रीन, अब शेयर करता हूँ स्क्रीन, अब आई स्क्रीन, आई पीपीटी आई मेरी। अरे तो आपको बताना चाहिए था ना, मैं तो आगे बढ़ा रहा हूँ। तो अब देखिए मैं यहाँ पर था, ये दिखा नहीं आप लोगों को सब, ये वाला नहीं, पहले दिखा ये सब। अच्छा, सॉरी सॉरी सॉरी, आप बताना चाहिए था ना। अरे अरे सर, आप मैं तो बढ़ाया जा रहा हूँ, यहाँ तो मुझे दिख रहा था। नहीं, वो बोलना तो राइट राइट, चलिए कोई बात नहीं। देखिए मैंने यहाँ से शुरू किया था, आई एम सॉरी अगर आपको नहीं दिखा। ये मेरी स्लाइड्स थी फर्स्ट, फिर ये मैं मेरा था, फिर ये फूड न्यूट्रिशन राइट, ये हम बात कर रहे थे, ये भी आप लोगों ने नहीं दिख पाए, आई एम सॉरी फॉर दैट। एंड देन मैंने कहा कि फूड न्यूट्रिशन के बाद एक्सेस टू वाटर, देन डिफॉरेस्टेशन एंड सीरियस प्रॉब्लम हमने बात किया COVID-19 की और लर्निंग क्राइसिस की। तो आप सब एग्री कर रहे थे कि लर्निंग क्राइसिस ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है COVID-19 से, ठीक है, जब तक, क्योंकि लर्निंग क्राइसिस सबके साथ है, COVID-19 भी सबके साथ है, पर COVID-19 जल्दी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन लर्निंग क्राइसिस कब खत्म होगा हमें नहीं पता, लेकिन हम सबको इनिशिएटिव लेना चाहिए कि लर्निंग क्राइसिस को भी हम खत्म करें। फिर हम आए थे बिजनेस मैनेजमेंट पर, और बिजनेस मैनेजमेंट के इशू देखे कि क्वालिटी गुड्स की प्रॉब्लम है, ऑर्गेनिक प्रॉब्लम का एग्जाम्पल दिया मैंने, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज का एग्जाम्पल दिया, और फिर फ्यू सेलर वाला एग्जाम्पल दिया पनीर का, ठीक है, और फाइनली एग्जाम्पल दिया कस्टमर केयर एंड कस्टमर राइट्स का, ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिए, ठीक है। फिर मैंने आपसे पूछा आप बिजनेस को प्रॉब्लम समझते हैं या सॉल्यूशन समझते हैं, तो ये वो स्लाइड है। तो आप ज़्यादातर लोगों ने कहा कि हम बिजनेस को क्या समझते हैं, ये एक तरह से सॉल्यूशन प्रोवाइडर है। फिर मैंने कहा कि स्केल ये ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इकोनॉमिक्स और कॉमर्स में आपने पढ़ा है। अब आप आए थे मेन कि आप किस तरफ हैं, आप किस तरह का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, कॉजिंग सोशल प्रॉब्लम राइट, ठीक है, ये कन्वेंशनल विजडम। अभी भी आगे नहीं बढ़े हम लोग, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहां तो ये दिखा रहा है। अब दिख रहा है कुछ? अच्छा, अब मैं इसको इसको अच्छा चलो लो, अब हुआ, देखो बढ़िया आगे। हाँ जूम, हाँ कन्वेंशनल विजडम दिख रहा है ना, अब कस्टम विजडम के आगे कुछ आया, अब बढ़ रहा है ना, अब बढ़ रहा है न्यू थिंग। अच्छा मैं स्मॉल पे ले आता हूँ, अब तो बढ़ रहा है, अब तो दिख रहा है आगे, न्यू थिंकिंग दिख रहा है। हाँ ठीक है, तो ये ऐसे ही करते हैं, इसको स्मॉल करके चलते हैं आगे, ठीक है, ओके। अब ये सॉल्यूशन आ गया आपका, हाउ बिजनेस सी इटसेल्फ एंड हाउ अदर सी बिजनेस, ठीक है, ये तो दिख रहा है सबको, ठीक है, चलो स्मॉल करके चलते हैं, हो सकता है कोई प्रॉब्लम हो बड़े करने में। अब हम आ गए थे यहाँ पर लैक ऑफ स्किल्स, इसकी बात कर रहे थे हम, कि ये मैंने कॉन्सेप्ट IIM अहमदाबाद से लिया, तो उसके बाद मैंने देखा कि NCERT की बुक में भी ये कॉन्सेप्ट दिया हुआ है 12th क्लास की, और बुक्स में NCERT चाहता क्या है हम लोगों से, वो चाहता है ये वाला, क्या चाहता है देखते हैं, ये वाला इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ स्किल्स, ये दिख रहा है सबको, कैश एंड KSH, सुगन जी दिख रहा है ये आपको, ओके ओके। तो मैं इसको थोड़ा बड़ा करके देखूं अगर हो जाए तो, हाँ कुछ दिख रहा है आप, हैं अब बढ़ रही है आगे स्लाइड, स्लाइड बढ़ रही है आगे, नहीं बढ़ रही,
वही अच्छा, स्मॉल करके चलते हैं फिर, कोई बात नहीं। अब तो दिख रहा है ना लैक ऑफ स्किल्स। ठीक है, नीचे आ गया नो स्किल्स, ये दिख रहा है ना। ठीक है, तो इसके ऊपर हम बात कर रहे थे कि एनसीईआरटी की बुक में दिया हुआ है, और दो दो हैं, CASH और KASH। आप हम सब एक चीज को बहुत अच्छी लाइक करते हैं, सब चाहते हैं CASH, कैश हो हम सबके पास। मानते हैं इस बात को ना सब लोग कि हमें क्या चाहिए, CASH। लेकिन एनसीईआरटी हमसे क्या कहता है कि CASH तो ठीक है, लेकिन इसको फ्लिप मोड में लेकर आओ तो ये बन जाएगा KASH। ये टीचर्स के लिए भी है, अगर टीचर बैठे तो प्लीज ध्यान से सुनिएगा। KASH का मतलब क्या है, कोई बता सकता है? एनी गैसेस? CASH तो पता है, कैश, पैसा। हम सब पैसे के पीछे भागते हैं, है ना? जॉब क्यों चाहिए? पैसे के लिए। लेकिन एनसीईआरटी कहता है ये CASH मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, आपके पास होना चाहिए KASH। कोई बताएगा क्या मतलब है इसका? हाँ, एनी आइडिया, एनी गेसेस? के का मतलब क्या है, ए का मतलब क्या है, एस का मतलब क्या है, और एच का मतलब क्या है, कोई बताए? चलिए कोई बात नहीं। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है कि आपको, हाँ जी बताइए बेटा। ओके, वेरी गुड। के फॉर नॉलेज, ए फॉर एटीट्यूड, वेरी गुड। स्किल्स, वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है कि के भी मिले आपको, ए भी मिले, और एस भी मिले, और एच भी मिले। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्कूल और कॉलेजेस की। इसलिए एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है कि आप CASH तो पढ़ाओ, वो तो बच्चों को पता है, लेकिन आप KASH भी पढ़ाओ। और ये क्या है, ये है, देखते हैं आगे चल के, नॉलेज, स्किल्स, एटीट्यूड एंड हैबिट। अभी क्या चीजें हैं नॉलेज? नॉलेज तो हम देते हैं, क्या हम स्किल्स देते हैं, क्या हम एटीट्यूड देते हैं, क्या हम हैबिट देते हैं? और ये सारी चीजें कैसे आती हैं पता है आपको? ये आती हैं IIM अहमदाबाद और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल, उनकी जो टीचिंग पेडेगोजी है वो है केस स्टडी। कैसे पढ़ाते हैं वो? केस स्टडी के माध्यम से, और केस स्टडी हाइपोथेटिकल नहीं, रियल केस स्टडी। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप सबके पास टाइम हो तो हम केस स्टडी मेथड्स को डिस्कस कर सकते हैं कभी फ्यूचर में, टीचर्स के साथ, टीचर्स की वर्कशॉप करके। और हम ये टीचर अगर समझ में आता है, तो अभी मेरे को ध्यान है हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में टीचर प्रोफेसर का इंटरव्यू हुआ, उससे पूछा गया क्या सर जो आपके स्टूडेंट हैं वो पैडमिक में, COVID-19 में कैसे सर्वाइव करेंगे, है ना, क्या उनको जॉब मिलेगा, क्या वो अच्छा परफॉर्म करेंगे? तो प्रोफेसर ने कहा कि हार्वर्ड में जब बच्चा बिजनेस स्कूल में आता है MBA करने या और कोई डिग्री करने, तो जब वो ख़त्म करता है एक साल में, तो करीब करीब 700 केस स्टडी उसको लर्न करनी पड़ती हैं। और जब वो 700 रियल केस स्टडी को सॉल्व करता है, और इससे फ़ायदा क्या होता है, आपके पास जो स्किल्स होने चाहिए, किस तरह के स्किल्स होने चाहिए, सबसे पहला स्किल है डिसीजन मेकिंग। क्या आप डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं सही तरह से? और जब आप डिसीजन लेते हैं तो आपको डिसीजन जस्टिफाई करना है, और उसको आर्गूमेंट देने हैं कि ये ऐसा है तो क्यों है, और नहीं है तो क्यों नहीं है। ये स्किल्स कब आएंगे? जब आपको केस स्टडीज माध्यम से आपको पढ़ाया गया होगा, या उस सिचुएशन का आपको पता गया पता होगा, तभी वो स्किल्स, एटीट्यूड और हैबिट डेवलप होगी, नहीं तो नहीं हो सकती। तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? टीचर्स की और इंस्टीट्यूशंस की। ठीक है, तो ये स्किल डेवलप करने का है। जो इंस्टीट्यूशंस, इनोवेशन काउंसिल है, उन्होंने भी रिकमेंड किया है कि आप टीचर और स्टूडेंट्स को KASH के माध्यम से पढ़ाएं, जिससे कि उनको नॉलेज भी बढ़े, स्किल्स भी बने, और फाइनली एटीट्यूड और हैबिट में उनके ये बन जाए। अब मैं बात कर रहा था आप सबसे, सब लोग मार्क्स की बात करते हैं, तो डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने कहा है, सम ऑफ द ब्राइटेस्ट माइंड इन द कंट्री कैन बी फाउंड ऑन द लास्ट बेंचेस ऑफ द क्लासरूम। सब लोग एग्री करते हैं। अब जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं पूरे वर्ल्ड में, एक है MIT, एक है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। इन यूनिवर्सिटीज ने अब्दुल कलाम जी की बात को सुना और एक कोर्स शुरू किया 6 महीने का। उस कोर्स का नाम पता है क्या है आप लोगों को? पता है उस कोर्स का नाम है फेलिंग वेल। आपने मूवी देखी होगी 3 इडियट, ऑल इज वेल, ऑल इज वेल। तो यहां पर वो फेलिंग वेल है,
क्या मतलब हुआ इसका कोर्स का, कि अगर आप फेल हो गए, ड्रॉप आउट हो गए, कोई बात नहीं, आप जो लोग फेल होते हैं, ड्रॉप आउट होते हैं, उनकी एक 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 कोशिश होती है कि वो अच्छा परफॉर्म कर जाएं लाइफ में। ठीक है, आप रेगुलर परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जब आदमी क्राइसिस होता है, उस क्राइसिस से उभरना चाहता है और उसके लिए पूरे एफर्ट्स करता है। तो यहाँ पर इन दो यूनिवर्सिटीज़ ने कोर्स शुरू किया किन लोगों के लिए, जो फेल हो गए थे या अपना कॉलेज छोड़ के चले गए थे, और उनको फेलोशिप भी दी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत हाईएस्ट मार्क्स लेकर आएँ। अगर आप कम भी लेकर आते हैं, आपको लग रहा है आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं है, कम मार्क्स आते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मार्क्स हैं वो आपके इंटेलिजेंस को तय नहीं करता कि आप बहुत इंटेलिजेंट हैं या नहीं हैं। आपको क्या करना है, आपको अपॉर्चुनिटी देखनी है। आपको इस तरह की अपॉर्चुनिटी दे रही है, आप फेल भी हो गए कोई बात नहीं, कम मार्क्स आते हैं कोई बात नहीं, लेकिन बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपके लिए वेट कर रही हैं, आप तैयार हो जाइए। ठीक है, और यहाँ पर 1 बज गया है। सुगंध सर, अगर मैं 5 मिनट और ले लूँ तो चल जाएगा क्या? थैंक यू, ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सर। राइट राइट राइट, आप ध्यान से सुनिए ये बात, मैं क्यों कह रहा हूँ आपको ध्यान से सुनिए। एक एग्जाम्पल बताता हूँ। आईआईटी कानपुर से एक स्टूडेंट, वो 4th ईयर में था, तो अपने घर गया वो, तो उसकी मदर ने कहा कि जाओ बाजार और सब्जी लेकर आओ। तो सब्जी लेकर आया, उसकी मदर बहुत गुस्सा हुई क्योंकि वो सब्जी कॉस्टली थी और फ्रेश नहीं थी बिल्कुल भी। बड़ा दुख हुआ उनको, तो लड़के को भी लगा कि यार ये तो बड़ा दिक्कत है, मैं आईआईटी कानपुर से स्टडी कर रहा हूँ, बीटेक कर रहा हूँ, मुझे सब्जी लेनी नहीं आती, कितने दुख की बात है। हमारे ऊपर भी ये होता है, जब हम घर में होते हैं तो हमारी मदर भी कहती है खाली बैठे हो, एक काम करो सब्जी ले आओ या कुछ काम कर लो। आप सबके भी होता होगा, ये कॉमन प्रैक्टिस है। तो आप लोग कहाँ जाते हैं, घर के आसपास जो सब्जी वाला है, या आपकी गली में कोई सब्जी लेकर आता होगा, या हो सकता है कुछ लोग सब्जी मंडी भी जाते हो, ये कॉमन प्रैक्टिस है। तो ये एग्जाम्पल मैं क्यों दे रहा हूँ, वो इसलिए दे रहा हूँ, यहाँ पर देखिए आप, इफेक्टिव मैनेजमेंट ऑफ ट्रेड। ठीक है, तो हम यहाँ पर एग्जाम्पल दिया जा रहा है इसलिए, ninjacart.com के लिए। तो ये जो बॉय था जो आईआईटी कानपुर से निकला, ये है बेंगलोर में रहता था, तो ये हर जगह प्रॉब्लम है कि आपको सब्जियाँ कॉस्टली मिलती हैं और फ्रेश नहीं होती। तो इस लड़के ने सोचा कि कुछ किया जाए, तो उसने सोचा कि पहले देखते हैं ये बिजनेस है कैसे, कैसे होता है ये बिजनेस सब्जी वाला। तो उसने देखा कि जैसे हमारी दिल्ली में अनाज आजादपुर मंडी है, गाजीपुर मंडी है, इसी तरह आपके इलाहाबाद में भी बड़ी मंडी होगी। तो कभी आप लोग गए हैं, कभी नहीं गए होंगे, आपको नहीं पता वहाँ किस तरह से बिजनेस होता है, क्या होता है, और बिजनेस एक्टिविटी हर मंडी में अलग अलग होती हैं। ठीक है, तो हमारे यहाँ जब आजादपुर मंडी है, हमने भी एक, और मंडियों में काम कब होता है पता है आपको, मंडियों में काम होता है रात के टाइम, रात में बिजनेस होता है मंडियों में। तो उस व्यक्ति ने, स्टूडेंट ने, रात को वहाँ जगा 3-4 रातें और देखा किस तरह बिजनेस होता है, क्योंकि ट्रक जो आते हैं गांव से सब्जी लेकर, वो रात को आते हैं और मंडी में सुबह सारा वो जो होलसेलर होते हैं वो लेते हैं, और अर्ली मॉर्निंग 4 से 5, 6, 7, 8 बजे तक रिटेलर सारा उस जो भी होता है वेजिटेबल फ्रूट्स वो लेके जाते हैं रिटेल शॉप पर, और सुबह कस्टमर आता है वो उनसे रिटेल शॉप से ले लेता है, यही प्रैक्टिस है। तो अब उसने ये सारी प्रैक्टिस देखी और देखा कि कैसे बिजनेस होता है मंडी में, कहाँ से प्रोड्यूस आता है, कहाँ से वेजिटेबल आते हैं, कहाँ से फ्रूट्स आता है। तो अब उसने डिसाइड किया कि भाई होता क्या है कि ये जो पूरी सप्लाई चेन है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की, इसमें सबसे ज़्यादा फायदा किसको होता है, किसान को होता है, होलसेलर को होता है, रिटेलर को होता है, या कस्टमर को होता है। तो उसने देखा कि हर पॉइंट पर जब फार्मर से हम सामान लेते हैं तो बिचौलिया होता है, एजेंट होता है, उसको फायदा होता है, फिर मंडी में आकर भी जो बिचौलिए होते हैं उनको फायदा होता है। तो उसने कहा कि सारा प्रॉफिट तो बिचौलिए खा जाते हैं, बेचारे फार्मर गरीब रह जाते हैं और जो रिटेलर है उनको महंगी सब्जी मिलती है। तो ये सब एग्री करते हैं, ये बात सही है गलत है बताइए जरा, यस और नो दीजिए चैट बॉक्स में, क्या मैंने सही बात बताई आपको, ऐसा ही होता है या कुछ और भी होता है? देखते हैं चैट बॉक्स में, यस सर, ओह थैंक यू काजल जी, प्रियंका सोनी बेटा थैंक यू, आप सबकी सेम रिप्लाई है, थैंक यू वेरी मच, और रोज सिद्दीकी थैंक यू, ऐसा ही होता है बिल्कुल, थैंक यू। तो अब वो स्टूडेंट भी आपकी तरह ही था, तो उसने सोचा क्यों ना मैं इस बिजनेस को समझूं। तो उसने एक बिजनेस शुरू किया जिसका नाम है ninjacart.com। इस बिजनेस में उसने क्या किया कि
कि पहले फार्मर्स के पास गया और फार्मर से कहा, देखो कि मैं तुमसे शाम को 8 से 9 बजे सारी सब्जियां और वेजिटेबल फ्रूट्स लूंगा, और वो कलेक्ट करते हैं 8 से 9 बजे शाम को, और 11-12 बजे तक कलेक्शन सेंटर पे ले आते हैं, वहाँ सेग्रीगेट करते हैं, बाइफरकेट करते हैं अलग अलग सब्जियों को, फ्रूट्स वेजिटेबल्स को, और सुबह 4 बजे तक रिटेलर तक वो सामान चला जाता है, और जब कस्टमर 6 बजे 7 बजे 8 बजे 9 बजे आता है तो उसको फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल मिलते हैं। पहले ये जो सप्लाई चेन था 24 घंटे था, इसको रिड्यूस करके कितना कर दिया, 8 घंटे। और फायदा क्या हुआ फार्मर्स को, कि फार्मर्स को जैसे ही वो सामान लेते हैं तभी ऑनलाइन उनके पैसा अकाउंट में चला जाता है, फार्मर्स को भी फायदा हो गया, कस्टमर को फायदा क्या हुआ, फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल मिल गई, उसके भी फायदे हो गए, और वो ज़्यादा पैसे देने के तैयार हैं क्योंकि फ्रूट्स वेजिटेबल बहुत ज़्यादा फ्रेश हैं। और उन्होंने इस काम ने क्या किया कि जो जितने मिडिल मैन थे उनको सबको खत्म कर दिया। अब ये इंफॉर्मेशन मुझे कैसे मिली कि NinjaCart.com ऐसे करता है। सबसे बड़ी जो कंपनी है आजकल, आप सब बाय करते हैं, किससे बाय करते हैं, अमेजन से, और फिजिकल वाला कौन सा है वर्ल्ड में, वॉलमार्ट। वॉलमार्ट ने पैसा इन्वेस्ट किया निंजा कार्ट में, सोचिए जरा, इतनी बड़ी कंपनी वॉलमार्ट ने पैसा इन्वेस्ट किया किसमें, निंजा कार्ट में। उनको लगा कि एक बॉय ने जो आईआईटी कानपुर से किया, उसने इतना बड़ा दिमाग लगाया, एक अकेले लड़के ने इतना बड़ा बिजनेस कर दिया कि फार्मर्स को भी फायदा हो गया और कस्टमर को भी फायदा हो गया, और जितने मिडिल मैन थे सबको हटा दिया। आप सोचिए, तो यहाँ क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या आइडिया आता है, लेकिन उससे पहले क्या होना चाहिए, एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करनी है। दो एग्जाम्पल और देता हूँ आपको फटाफट, फिर हम खत्म करेंगे। अगला एग्जाम्पल है अंतिम संस्कार। बड़ी दिक्कत वाली बात है भाई, ये कौन सा बिजनेस हो गया। जो लोग कनाडा में यूएसए में रहते हैं उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, सोच सकते हो आप, गैस कीजिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी उन लोगों की। सुगंध जी जस्ट 5 मिनट और लूंगा बस, फिर मैं उसके बाद खत्म करता हूँ। कोई बता सकता है कि जो लोग अमेरिका में रहते हैं इंडियंस, उनकी क्या प्रॉब्लम होगी सबसे बड़ी, मैं बताता हूँ उनकी प्रॉब्लम क्या है। वहां पर क्या होता है कि जो लोग इंडियंस हैं, जब उनकी डेथ हो जाती है तो उनका एक ही वो होता है लास्ट वर्ड कि जो मेरी अस्थियां हैं वो कहाँ जाएं, या तो बनारस जाएं, या हरिद्वार जाएं, या इलाहाबाद जाएं, वहीं हमारा अस्थियों का विसर्जन हो। अब वहां से कौन उन अस्थियों को लेकर आएगा, क्योंकि जो टोटल कॉस्ट है वो करीब $2,500 तक आती है उनको अस्थियों को लेकर आना और यहाँ विसर्जन करना, सारी खर्चे जो हैं बहुत महंगे होते हैं। तो आपको विश्वास नहीं होगा कि कई सालों तक वो अस्थियाँ वहाँ पर जो बर्तन होते हैं या जो मटके होते हैं उसमें रखी रहती हैं। तो कितना बड़ा दुख है, सोचिए कि इंडियंस जो अमेरिका में रहते हैं कि कलश में वो अस्थियां पड़ी हुई हैं, वेट कर रही हैं कि किस दिन वो इलाहाबाद जाएंगी या हरिद्वार जाएंगी या बनारस जाएंगी, तब उनका विसर्जन होगा। सोचिए कितना बड़ा दुख है कि नहीं है, कितना बड़ा एक सोशल क्राइसिस है लाइफ का, कि आफ्टर डेथ हम वेट कर रहे हैं कि उन अस्थियों को जिसकी डेथ हुई है उनको हम लेकर जाएंगे। लेकर क्यों नहीं जा सकते, क्योंकि कॉस्ट बहुत है। तो एक जो व्यक्ति था, स्टूडेंट था इंडिया में, उसने ये देखा कि यार ये तो बहुत बड़ा दुख है अमेरिका और कनाडा में लोगों का। तो उसने एक वेबसाइट शुरू की, उसका नाम है antimsanskar.com। अब उसमें क्या किया उसने, ध्यान से सुनिएगा, उसने किया कि भाई आप अपनी जो कलश हैं, जो अस्थियां हैं, वो फेडेक्स, फेडेक्स एक इंटरनेशनल कुरियर कंपनी है, उससे भेज दीजिए। और एक काम और कीजिए, आप मत आइए, आपका रिप्रेजेंटेटिव यहाँ आ सकता है, आपका कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त इंडिया में रहता हो तो उसके सामने हम प्रॉपर वो विसर्जन करेंगे, पूरा क्रियाक्रम करेंगे, तो आपका काम खत्म। और कॉस्ट कितनी आएगी, पहले आ रही थी $2,500, अब आ रही है केवल 200 से 300 डॉलर। अब कुछ दिन से वो वेबसाइट बंद है, कोई बता सकता है क्यों बंद है। मैं आपको गिफ्ट दूंगा अगर आपने बता दिया तो, मेरे पास गिफ्ट है बहुत अच्छा आप लोगों के लिए। कोई गैस कीजिए, चैट बॉक्स में लिखिए या अनम्यूट करिए अपने माइक को, बताइए क्यों बंद है वो कंपनी, नॉट कम फेडेक्स, नहीं अंतिम संस्कार डॉट कॉम। पेंडेमिक, नहीं, पेंडेमिक से उससे कोई लेना देना नहीं है, बताइए। ऑनलाइन कंपनियां बंद क्यों होती हैं पता है आपको, यानी कि बंद का मतलब है लॉसेस, नहीं, कुछ दिन के लिए बंद किया है, मेरा मतलब है बंद, परमानेंट नहीं, कुछ दिन के लिए बंद किया है। क्यों बंद किया है कुछ दिन के लिए,
आपने देखा होगा IRCTC, जब आप टिकट बुक करते हैं तो वेट करते रहते हैं, घूमता रहता है पहिया करता। क्यों होता है ऐसा? कि बहुत सारे लोग उसमें लगे हुए हैं टिकट बाय करने में। अंतिम संस्कार के साथ भी ऐसा हुआ कि इतने सारे लोगों की ने डिमांड कर दी कि उनको हाथ जोड़ना पड़ा कि हमारे पास इतने लोग नहीं है काम करने के लिए, 3 महीने बाद हम दोबारा ओपन करेंगे, आप लाइन में हैं, क्यू में हैं आप। किस लिए? कि आखिरी जो कलश घर में रखे हैं उनका अंतिम संस्कार हम कर सकें। इतना बड़ा बिजनेस हो गया उनका, सोचिए जरा। फिर नई दिल्ली में आप सबको पता होगा कि हमारे दिल्ली में जब हम घर में हवन करते हैं या कथा होती है तो आम के पत्ते नहीं मिलते, आम की लकड़ी नहीं मिलती। तो दिल्ली में खाड़ी बावड़ी में एक व्यक्ति ने शुरू की वेबसाइट havansamagri.com। सबके घर में दिक्कत है ना कि जब आप, हो सकता है आपके वहाँ इलाहाबाद में मिल जाता हो सामग्री आराम से, दिल्ली में चीज़ें नहीं मिलती। तो उन्होंने क्या किया कि भाई ये सारी ऑप्शन है, टिक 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 करते जाओ और टोटल आ जाएगा, पे कर दो ऑनलाइन, अगले दिन आपके घर में सारा सामान हवन सामग्री पहुंच जाएगी। ठीक है, एक एग्जाम्पल और था जो रेजर वाला मैं देना चाहता था, लेकिन समय की कमी है, मैं एंड करता हूँ अपना डिस्कशन। मुझे लग रहा है आप लोग बोर हो रहे होंगे अगर आप ज़्यादा टाइम देते। तो ये लास्ट स्लाइड है, एक स्लाइड और है। महात्मा गांधी जी ने कहा है कि आई एम नॉट अगेंस्ट ऑफ मास प्रोडक्शन बट आई वॉन्ट प्रोडक्शन बाय मासेस। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हम सब लोग ये नहीं कहते कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन ना हो, प्रोडक्शन, लेकिन हम चाहते हैं कि सभी लोग प्रोडक्शन में इंक्लूड हों। एज ए स्टूडेंट आप लोग एंटरप्रेन्योर बनिए, स्टार्टअप शुरू कीजिए, ऐसा माइंडसेट ले आइए कि जो आपके जो पेरेंट्स आप पे प्रेशर डालते हैं कि मार्क्स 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 लाइए, नहीं वो ठीक है, लेकिन उसके साथ क्रिएटिविटी, इनोवेशन, और ये जो आज का हमारा डिस्कशन है प्रॉब्लम सॉल्विंग वाला, आइडिएशन वाला, तभी होगा। और ये जो सेंटर है इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल, इसका ऑब्जेक्ट भी तभी पूरा होगा जब हम सब मिलकर स्टार्टअप करेंगे, एंटरप्रेन्योर बनेंगे और प्रोडक्शन करेंगे। मेरे पास 3-4 चीज़ें और थी मैं डिस्कस करना चाहता था, लेकिन टाइम कम है। क्यों कम है? क्योंकि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो आपको पता होगा, लॉर्ड मैकेले ने कहा था, वो पुराना सिस्टम चला आ रहा है, और उसका ऑब्जेक्ट क्या था कि हम सबको क्लर्क बनाना। आप सबको पता होगा सेम सिस्टम, सबको एक साथ बिठाया जाए। जैसे आप देखो यहाँ पर इन सबसे कहा जाए कि एक एग्जाम देना, तो क्या होगा सोचो जरा। फिश के मन में क्या आएगा? वो कहेगी सर पागल हैं क्या, कि मैं क्लाइम कैसे कर सकती हूँ ट्री को, बताओ जरा। आप सोचिए जरा, आर एजुकेशन सिस्टम कैसा है? एवरीबडी इज जीनियस, सबको पता है बाय बर्थ हम जीनियस हैं, बट अगर आप फिश से कहो कि भाई ये क्लाइम कर जाओ ट्री, तो कर सकेगी क्या? है ना, तो उसको लगेगा सारी पागल हैं ये। मैंने नहीं कहा, किसने कहा? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो ये एजुकेशन सिस्टम है, आइए हम सब मिलकर इस एजुकेशन सिस्टम को चेंज करें। मार्क्स ठीक है लेकिन स्किल डेवलप करें। ये जब मैं पढ़ता था तो ये वाली कहानी थी, लेफ्ट वाली, आप देख सकते हैं। हमारे पेरेंट्स कहते थे हमसे, तुम सही क्यों नहीं पढ़ते? आजकल हम क्या कहते हैं, टीचर को पकड़ते हैं कि तुम सही नहीं पढ़ाते। आप देखिए यहाँ पर दोनों रिफ्लेक्ट कर रहा है। ठीक है, ये एजुकेशन सिस्टम है। सो थैंक यू वेरी मच, एंड हेयर यू कैन सी लर्निंग गिव्स क्रिएटिविटी। अगर आप लर्न करते हैं तो क्रिएटिविटी आएगी, क्रिएटिविटी है तो थिंकिंग है, थिंकिंग है तो नॉलेज है, और नॉलेज मेक यू ग्रेट। हम सब ग्रेट बनना चाहते हैं। थैंक यू टू डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम, उन्होंने ये आइडेंटिफाई किया कि मार्क्स इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके साथ बहुत सारी चीज़ें भी इम्पॉर्टेंट हैं। सो इस चीज़ के साथ मैं अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ चलता हूँ और कहता हूँ कि इस एजुकेशन सिस्टम में थोड़ा सा चेंज लेकर आते हैं, हम सब मिलकर काम करते हैं, और आई होप वी ऑल विल लर्न, वी ऑल विल डू द मैजिक। सो थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर लिसनिंग मी, फॉर इंटरेक्टिंग विद मी, एंड आई विश वेन एवरीथिंग वुड बी फाइन आई विल विजिट योर इंस्टीट्यूशन एंड विल डिस्कस लॉट ऑफ थिंग्स विद यू। थैंक यू वेरी मच।